बच्चों की खांसी के लिए एक बहुत अच्छा फॉर्मुलेशन है। डेक्सोमेथार्पिन, एम्ब्रोक्सोल, गुएफेंटिन, फेनिलेप्रिन, सोडियम सिट्रेट और सेट्रिजिन का 1 साल से 5 साल के बच्चों को अगर खांसी बहुत ज़्यादा हो, 5 ml सुबह, 5 ml दोपहर, 5 ml रात में डॉक्टरों के द्वारा रिकमेंडेड है। बहुत अच्छा रिलीफ होता है। अगर मेडिसिन से संबंधित जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जाते जाते लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। थैंक यू वेरी मच।